लग रहा है यार मालिक, ऐसे ही ना दिन में 3 से 4 बार खुजला दिया करो, मजा आ जाए। नौकर है क्या तुम्हारे, खुजला दिया करो। अरे यार ले आओ, कर दी ना मालिक तुमने छोटी बात। छोटी क्या बात, तुम कहीं ऐसे रहे हो। अच्छा चलो कोई बात नहीं, हम तुम्हें अपने खाने में से 2 बिस्किट दे दिया करेंगे।